अपन उस ट्रेन से रेवाड़ी में आगे भी निकल गए थे, फिर भी बगल में आके निकल रही देख। हाँ। वही ट्रेन थी तो वही तो थी उत्तरांचल। अपन रेवाड़ी से आगे भी आ गए, फिर भी यही है भाई। गाड़ी संख्या 04432 जाखल जंक्शन से दिल्ली जंक्शन स्टेशन वाया नरवाड़ा जंक्शन जी रोहतक जंक्शन शकुंतला 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 04432 जाखल जंक्शन दिल्ली जंक्शन स्टेशन नंबर का काम कर 04432 जाखल जंक्शन से दिल्ली जंक्शन स्टेशन वाया नरवाड़ा जंक्शन जी रोहतक जंक्शन शकुंतला 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 04432 जाखल जंक्शन दिल्ली जंक्शन स्टेशन वाया नरवाड़ा जंक्शन जी जब आएंगे तो बाहर तो 10 किलोमीटर का था। उधर
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 143005 दिल्ली जंक्शन से हरिद्वार जंक्शन